आसंता 24 तारीख में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पुरी राउरकेला पुरी मध्य द्वितीय वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन शुभारंभ हो। इस संपर्क में रेलवे पक्षर जारी सूचना अनुसार पार्वण अवसर में ओडिशा पई यह उत्सव भेटी अटे। आसंता 24 तारीख में प्रधानमंत्री पुरी राउरकेला वंदे भारत एक्सप्रेस को समग्र देश में अन्य स्थान में आरंभ होगा 8टी वंदे भारत एक्सप्रेस सहित यह ट्रेन शुभारंभ करेंगे। वंदे भारत एक्सप्रेस देशर प्रथम स्वदेशी ज्ञान कौशल निर्मित सेमी हाईस्पीड ट्रेन एवं यह उन्नत मानर विशेषत्व सहित आरामदायक यात्रार अनुभूति प्रदान करिथाय। यह ट्रेन प्रभु श्री जगन्नाथ पवित्र पुरी ओडिशार शिल्पनगरी रूपे परिचित राउरकेला को संजोग करिब। यह ट्रेन तार यात्रा समय खोर्धा रोड, राजधानी भुवनेश्वर, कटक, ढेंकानाल, तालचे रोड, अनुगुल, रेढ़ाखोल, संबलपुर और झारसुगुड़ा स्टेशन गुड़िक रहणी कर। यह ट्रेन पुरी राउरकेला पर्यंत 7 घंटा 45 मिनिट 505 किलोमीटर दूरता अतिक्रम कर। ब्यूरो रिपोर्ट, ONM न्यूज।